गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स। मैं अपने यूट्यूब फैमिली में आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। आप में से बहुत दोस्तों के पास मल्टीमीटर नहीं है, तो बहुत दोस्तों ने ऐसा कहा कि मल्टीमीटर के बिना मैं इसको रिपेयर करने बताऊं, तो मैं एक छोटा सा वीडियो बना रहा हूं। बहुत आसान है, मल्टीमीटर के बिना भी आप इसे कर सकते हैं। सबसे पहले इसको हम खोल लेंगे, उसके बाद सप्लाई दे देंगे। इस होल्डर में सप्लाई दे देंगे। मैंने यहाँ सप्लाई दे दिया। उसके बाद बॉल को हम लगा देंगे और एक ट्वीजर लेंगे, चिपटी। बेझिझक रहा है, आप कहीं करंट नहीं लगेगा, ठीक है। वो करंट नहीं लगेगा, बेझिझक रहा है आप बस किसी भी चिमटी, ट्वीजर, किसी भी चिमटी या किसी ऐसे तार जिसका दोनों इंच छिला हुआ हो, ताकि बॉल के दोनों इंच हटाने में आपको सुविधा हो। तो मैं चिमटी से करता हूँ। जैसे आपको क्या करना है, प्रत्येक बॉल को टच करना है। जिस बॉल में टच करने पे तेज जल जाए उस बॉल को शॉर्ट कर देना है। देखिए, जैसे ये वाला बॉल मैं शॉर्ट कर रहा हूँ, तेज जलने लग रहा है। यही काम मैं मल्टीमीटर से करके दिखाया था, वो आपको पूरी डिटेल में समझा, इसमें बस शॉर्ट में समझाता हूँ। जिस बॉल को करने से ऐसा हो रहा है उसमें मार्क कीजिए, ठीक है। बस लाइन काट दीजिए या फिर बॉल को निकाल दीजिए। उसके बाद उस बॉल को हमको क्या करना है, शॉर्ट कर देना है। तो मैं इसको आयरन की मदद से इसको शॉर्ट कर दूंगा। एक तार ले लेंगे हम जिसका दोनों इंच छिला हुआ हो, और गरम आयरन से आराम से इसको सुरक्षा से इसको शॉर्ट कर दें। पहले आप मार्क कर लें कौन सा बॉल खराब है, मार्कर की सहायता से, ठीक है। उसके बाद इधर भी और जो इंडेक्स्ट्रा हो रहा है उसको काट लें। अच्छे से सोल्डिंग कर चेक कर ले कि अच्छे से हुआ है कि नहीं। अगर अच्छे से नहीं हुआ हो तो फिर काम नहीं करेगा। रंगा अच्छे से लगा लें ताकि हो गया। फिर मैं इसको चेक करूँगा। देखिए, लगाते ग्लो हो गया। बस सिंपल। मीटर नहीं है आपके पास, कोई बात नहीं। चिमटी है, चिमटी नहीं है, कोई बात नहीं। आपके पास एक तार ऑफ कर देता हूँ ताकि आपको देखने में दिक्कत हो रहा है। चिमटी नहीं है तो आपके पास एक तार है, आप तार का कीजिए, दोनों इंच उसका छील लीजिए। प्रत्येक बॉल में मतलब छोटा छोटा इंच जो आपको टच कराना है वो इंच छोटा रहे। और सिंपली आप क्या कीजिएगा, इसको सप्लाई देके एक एक बॉल में ऐसे ऐसे शॉर्ट कर सकते हैं, ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। तो वही काम मैं चिमटी से कर दिया। जो शॉर्ट था उसको मार्क किया, उसके बाद इसको शॉर्ट कर दिया, बस हो गया। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अच्छा लग रहा है कि आप लोग मुझे सपोर्ट कर रहे हैं। और खुशी की बात यह है कि अपनी फैमिली बहुत जल्द 10,000 सब्सक्राइबर पूरी करने वाली है, यानी अपनी फैमिली में 10,000 लोग जुड़ जाएंगे। तो वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक, शेयर और मुझे कमेंट जरूर करें। अच्छा लगता है आप लोगों का कमेंट पढ़ना। तो धन्यवाद।